children, today we are going to read chapter number 15, A Beautiful Cloth. In this chapter, we are going to read about the how the cloth is made and how the different fabrics are decorated and all that. Okay, so let us start. We need the clothes. We all need clothes to cover our body and to protect ourselves from the different weather conditions. Why do we need clothes? We need clothes to cover our body. And these clothes protect us from different weather conditions. Every early humans used to cover and protect their body with the large leaves. पहले के टाइम में लोग किससे अपनी बॉडी को कवर करते थे? बड़ी बड़ी लीव्स से. बार्क ऑफ द ट्रीज, यानी ट्रीज की जो छाल होती थी उससे. एंड एनिमल स्किन. ग्रेजुअली ह्यूमंस बींग लर्न टू मेक द क्लोथ्स, और धीरे धीरे ह्यूमन बींग्स क्लोथ्स बनाना सीख गए. इन द बिगनिंग नेचुरल फाइबर्स दैट इज थ्रेड लाइक कॉटन वर यूज फॉर मेकिंग द क्लोथ, और शुरू शुरू में नेचुरल फाइबर जो कि कॉटन होता है वो यूज किया क्लोथ बनाने के लिए. स्टिचिंग वॉज नॉट नोन, स्टिचिंग नहीं आती थी उन्हें. सो पीपल यूज टू ड्रैप द कॉटन फैब्रिक अराउंड देयर बॉडी, और स्टिचिंग नहीं आती थी इसलिए वो कोई भी क्लोथ स्टिच नहीं कर पाते थे प्रॉपर, और जो भी कपड़ा होता था उसको रैप कर लेते थे अपनी बॉडी के ओर. Nowadays we use a variety of fabrics made of different types of fibers. We get natural fibers either from the plants or animals. Natural fibers होते हैं और man-made fibers होते हैं. जो natural fibers होते हैं वो हमें plants और animals से मिलते हैं. Some examples of natural fibers are cotton, wool, skin, silk. Cotton is obtained from cotton plant. तो ये तीन चीजें हैं जो natural fibers है, cotton, wool और silk. Cotton हमें मिलता है cotton plant से, wool हमें मिलता है fleece of sheep से, जो sheep के बाल होते हैं उनसे, and silk is obtained from the silk worm. Okay? So you have learnt about these things in the earlier classes, so it is clear. Nylon, terricot and rayon are human made or synthetic fibers. Nylon, terricot and rayon are the human made fibers or synthetic fibers. ये हम बनाते हैं, human beings बनाते हैं, ये natural fibers नहीं होते हैं. Fibers are made into yarn by spinning. और ये कैसे बनता है? Spinning करके बनता है. This is a charkha and this is a handloom. जहाँ पे ये चरखे पे thread बनता है और handloom पे इसको thread को weave करके clothes बनते हैं. In olden days people used to spin on charkha, but nowadays spinning machines are used. पहले के time में चरखा use करते थे और अभी के time में क्या हो गया? Spinning machines use होने लग गई है. The yarn is woven into cloth on the handlooms or power looms. और yarn है जो कहाँ पे बनता है? Handlooms पे या power looms पे. ये handlooms है. Cloth is then dyed with colors. Earlier natural dyes made them from plant products are used. पहले के टाइम में natural dyes color करने के लिए clothes को natural dyes use करते थे जो कि हमें plant products से मिलते थे. But these days synthetic colors are made from chemicals and are used. और आज के टाइम में synthetic colors use होते हैं, chemicals use होते हैं तो वो बनते हैं. Traditional ways of decorating fabrics. अब traditional ways आ गए कि हम decorate कैसे कर सकते हैं. तो एम्ब्रॉयडरी, एम्ब्रॉयडरी यानी कढ़ाई, कढ़ाई करना एम्ब्रॉयडरी होती है सूट्स पे, साड़ीज पे. यू कैन सी ऑन बेडशीट्स ऑल्सो. इट इज डन यूजिंग द थ्रेड, बीड्स और मिरर्स. ये एम्ब्रॉयडरी में क्या क्या चीजें यूज होती है? धागा यूज होता है, मोती यूज होते हैं और मिरर्स. इन बंगाल थ्रेड एम्ब्रॉयडरी कॉल्ड कांथा इज वेरी फेमस. और बंगाल में जो थ्रेड एम्ब्रॉयडरी फेमस है. इन पंजाब एम्ब्रॉयडरी यूजिंग कलरफुल सिल्क थ्रेड कॉल्ड फुलकारी इज डन. पंजाब में फुलकारी होती है. इन लखनऊ एम्ब्रॉयडरी डन बाय व्हाइट थ्रेड ऑन क्लोथ कॉल्ड द चिकनकारी पॉपुलर. यू हैव ऑल सीन दिस थिंग. लखनऊी कढ़ाई व्हाइट धागे से होती है कोई भी कलर क्लॉथ पे. कलमकारी इट इज इन दिस क्लोथ इज इन दिस क्लोथ इज डेकोरेटेड बाय हैंड प्रिंटिंग. इसमें हैंड प्रिंटिंग होके क्लोथ को डेकोरेट करते हैं. दिस आर्टिस्ट फाउंड इन बिहार. और ये कहाँ पे फाउंड होता है? बिहार में. टाई एंड डाई. वॉट इज टाई एंड डाई? This art of tie and dye is popular in Rajasthan. ये राजस्थान का popular वो है. In this a number of knots are tied. यहाँ पे क्या होता है? Knots बन जाते हैं, गिठाने बांधी जाती है in the cloth with thread धागे से. Then it is dipped into the dyes to make the colorful patterns. कहीं पे हम चने बांध देते हैं, कहीं कोई और चीज बांध देते हैं और ये pattern बन जाता है tie and dye का. ये राजस्थान का बहुत popular है. Clothes we wear. Now about the clothes we wear. People wear different kinds of clothes depending on the seasons and the places to which they belong. अलग अलग जगह की अलग अलग ड्रेसेस होती है, अलग अलग क्लोथ्स होते हैं, पैटर्न होता है वियरिंग का. जनरली वुमेन इन इंडिया वियर लॉन्ग अनस्टिच क्लोथ कॉल्ड साड़ी. इंडिया में लोग ज्यादातर साड़ीज पहनती हैं वुमेन्स. इन डिफरेंट स्टेट्स इट इज वॉर्न डिफरेंट स्टाइल्स. और डिफरेंट स्टेट्स में डिफरेंट स्टाइल की साड़ीज वो वियर करती हैं.
सलवार कमीज हैज बिकम वेरी पॉपुलर ड्रेस. अब सलवार कमीज है ये भी बहुत पॉपुलर ड्रेस है. इन सिटीज मैन जनरली वियर पैंट शर्ट्स एंड इन विलेजेस दे वियर धोती कुर्ताज. इन इज वेरी कॉमन इन उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल एंड मध्य प्रदेश. सो दिस दीज आर द कॉमन ड्रेसेस, साड़ी एंड सलवार कमीज फॉर वुमेन्स एंड पैंट शर्ट्स एंड कुर्ता पजामा फॉर मेन.